अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फ़हीम खान और आप देख रहे हैं फ़हीम खान 84। आज रेसिपी लेकर आया हूँ लैम यखनी पुलाव की रेसिपी, जो कि घर में बन जाती है बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही आसान। रेस्टोरेंट में ये बहुत एक्सपेंसिव मिलती हैं तो घर में बनाते हैं। ये मैंने लैम लिया है 1 kg, बोन विदाउट बोन, थोड़े मीडियम पीसेस। इसमें मैंने गार्लिक डाल दिया और रफली चॉप किए हुए हैं 2 अदद ऑनियन। और ये मैंने इसमें पुलाव बिरयानी जो शान का है तो वो मैंने 1 पैकेट। और ये मैंने इसमें तकरीबन 1.5 लीटर पानी और सॉल्ट थोड़ा सा ऐड कर दिया और इसको मिक्स करके तकरीबन 1.5 घंटे के लिए भूल जाते हैं। तो ये तकरीबन 1.5 घंटा हो गया इसका। तो इसको लैम्प को अभी सेपरेट कर लेते हैं। और ये देखिए जी, तकरीबन ये 85% हमारा लैम्प जो है तो वो कुक्ड है। तो इसको अभी सेपरेट करके साइड पे रख लेंगे। और जो यखनी हमारी रह गई है तो इसको हम छान लेंगे, क्योंकि उसमें मसाले और ओनियन ये सब कुछ होता है तो वो हमें नहीं चाहिए। एक दूसरे पैन में जो है तो मैंने 1 कप वेजिटेबल ऑयल और 2 अदद रफली चॉप किए हुए ऑनियन, इसको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करने तक पकाएंगे। और जो लैम हमने सेपरेट रखा हुआ था वो उसमें ऐड कर लेंगे। और सेपरेट करने लैम डालने के बाद इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। और जो यखनी हमारी सेपरेट पड़ी हुई थी वो इसमें ऐड कर लेंगे। और अगर हमें और थोड़ा सा पानी फिर चाहिए होगा तो हम ऐड कर लेंगे। और राइस हमारे जो है बासमती वो रेडी है। 2-3 दफ़ा मैंने इसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया। तो ये 1 टेबल स्पून इसमें गरम मसाला, और ये हाफ टेबल स्पून जो है तो मैंने इसमें सूखा धनिया, और इसको मिक्स कर लेते हैं। और ये मैंने साल्ट भी थोड़ा सा ऐड कर लिया क्योंकि साल्ट थोड़ा सा कम लग रहा था। और राइस जो भिगोए हुए थे वो ऐड कर लें इसमें। और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। और अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक्स कर लें, कमेंट्स कर लें, ताकि आपको और मज़ीद वीडियोस देखने को मिलें। तो ये तकरीबन हमारे राइस रेडी है। इसको देखें, पानी सूख गया है, थोड़ा सा रह गया, तो थोड़ा इसको और पानी को सुखाते हैं। और इसको ये देखें, थोड़ा सा रह गया पानी। तो ये मैंने थोड़ी ग्रीन चिली जो है तो और काटी हुई है वो ऐड कर दें इसके ऊपर। ये मैंने गार्लिक जिंजर इसमें डाल दिया। और ये मैंने कोरिएंडर फ्रेश जो है तो वो बारीक चॉप किया वो ऐड कर दिया। और ये मैंने दम पे लगा दिया तकरीबन 15 मिनट्स के लिए। और 15 मिनट्स के बाद देखते हैं जी रिज़ल्ट। माशाल्लाह, रिज़ल्ट इसका पूरे घर में स्मेल फैली हुई है। और इसको हल्का सा अभी मिक्स करें। और ये देख सकते हैं, हल्का हल्का इसको मिक्स कर लें और सर्व कर लें, अपनी पूरी फैमिली के साथ इसको एंजॉय कर लें।